पहले भाग में सुना आपने चारों की बीवियों की लड़ाई, लड़ने के लिए उकसाया कर अपने पतियों की बढ़ाई। बड़े छोटे का फैसला राजा के पास ले गया कलवान, लड़ाई मूर्ख करते उसने दिया तीनों को यह ज्ञान। राजा ने कहा वह बड़ा होगा जो राजकुमारी से करे शादी, राजकुमारी मर्द का मुंह नहीं देखे नहीं करे किसी से शादी वादी। राजकुमारी को याद था नर द्वारा पिछले जन्म का किया हाल, इसलिए उसने प्रण किया कंवारी रहना आजीवन काल। अब सुनो बुद्धिमान ने कैसे मनाया कर तरह तरह के रूप, बलवान धनवान कलाकार जेल चाकी पीसी वह बना आबू। शिक्षा मिले गलत फहमी और शक छोटा छोटा हर, ग्रह क्लेश का कारण बने और उजाड़ देवे घर। बुद्धिमान मनिहारी के समान की भरकर लाया बोरी, राजमहल के पास नया नया आइटम देखने लागी छोरी। बुद्धिमान छोरियों को कहने लगा अगर बताओ राजकुमारी राज, वह किसी मर्द का मुंह क्यों नहीं देखे तो मुंह पत देऊं आज। लड़कियां जो थी राजकुमारी की सहेली, बातों बात में पूछा राज की बात की पहेली। राजकुमारी बोली चलो जिद करती हो तो बताऊं पिछले जन्म की बात, मैं मैना थी रास्ता भटक गई घोंसले से बाहर रही सारी रात। तोते ने सोचा उल्टा मेरे द्वारा बना लिया दूसरा घर बार, दूसरे दिन उस तोते ने मुझे चोंचों से काट काट कर दिया मार। अतः इस जन्म में प्रण किया मुंह नहीं देखूंगी मर्द की जात, सहेलियों ने मुफ्त सामान पाने बुद्धिमान को बताई हाथों हाथ। बुद्धिमान मनिहारी का सामान सारा लड़कियों में बांट कर, फिर वह बहुत सारे रंग लेकर राजमहल आया बन लीलगर। राजा को पेंटर बना कहने लगा राजा साहब आ रही है होली, मैं बहुत सुंदर बनाता आप देखते रह जाओगे मेरी रंगोली। राजा बोला सभी महलों में रंगाई पुताई करा दी शेष राजकुमारी महल, वहां राजकुमारी इजाजत दे तो कर सकते हो रंगोली की पहल। राजकुमारी ने मुंह पर नकाब बांध हाँ ली भैर, बुद्धिमान गया मुंह पर कपड़ा बांध कंवार कोठड़ी पर। आपने मुंह पर कपड़ा क्यों बांधा बुद्धिमान से सहेली पूछे हैर, राजकुमारी ने तो कपड़ा बांधा वह कभी मुंह नहीं देखती नर। बुद्धिमान जोर से बोला पिछले जन्म का किया हुआ ऐसा कर्म, मुंह ढक कर ही रहता हूं आती है मुझे बहुत शर्म। मैं पिछले जन्म तोता था बेकसूर मैना को मारने का किया पाप, तब तक मुंह नहीं दिखाऊं जब तक मैना खुद नहीं करेगी माफ। छोटी सोच घटिया शंका का पछतावा करता रहूंगा जीवन भर, सारी जाति के लिए कलंक भगवान को कोसता क्यों बनाया नर। इतना विशाल हृदय वाली बनाई भगवान आपने नारी, चाहे कितनी ही बड़ी गलती हो माफ कर देती सारी। दूसरी तरफ भगवान तुमने बनाया निर्दयी हृदय वाला नर, छोटी गलती तो छोड़ो शक में भी बड़ा पाप देता कर। ये बुद्धिमान की सारी बात राजकुमारी के गई कान, राजकुमारी ने लीलगर को पिछले जन्म का तोता लिया मान। राजकुमारी ने सोचा पछतावे से बड़ी कोई नहीं होती सजा, वह उस बुद्धिमान लीलगर से शादी के लिए हो गई रजा। फिर बुद्धिमान खुशी खुशी गया राजा रानी के पास, राजकुमारी ने मेरे साथ शादी तय कर दी आशीर्वाद दो ससुर सास। राजा बोला लीलगर से नहीं एक लड़का 6 माह मोहलत से देगा जवाब, लीलगर बोला जो कहकर गया मोहलत की वह मैं ही हूं जनाब। इस प्रकार बुद्धिमान राजकुमारी से शादी कर बन गया राजा, धनवान बलवान कभी पीस रहे जेल की चाक की आटा ताजा। बलवान बोला मुझे घमंड था पैसों बल हो सकता है रे काम, फिर भी बुद्धि तो नहीं मिलती खर्चने पर भी दाम। कहते पास हुए रोकड़िया तो पंडित जावे डोगरिया, अगर पास नहीं कोड़ी तो कंवारे रह जावे छोकरिया। बलवान बोला मैं 20 आदमियों का रखता हूं बल, पर एक कमजोर मशीनों से हजारों को मार देता आज कल। कभी बोला कहते हैं जहां नहीं पहुंचा रवि वहां पहुंचे कवि, काल्पनिक उड़ान भरता पर बुद्धिमान के आगे धूमिल छवि। बुद्धिमान बोला भैया अगर अक्ल को लोगे काम, कितनी ही बड़ी मुसीबत हो हल हो जाएगी तमाम। अपनी अपनी जगह काम आवे धन बल और कला, पर बुद्धि से हर काम संभव सबसे बड़ी बला।